लाइट सा था आज तो दूसरा था थोड़ी सी ना एडिशनल सपोर्ट भी लगेंगे मुंह से सांस लेंगे नाक से नाक निकालेंगे नीचे हो जाएंगे और मेरी तरफ करवट ले लेंगे गलत हो तो ये है करवट लेके उठना है जब भी उठना है ये कैसे रखना है आपको ये मैं कर दूँ सेट सर नीचे रख दीजिएगा बस सांस बाहर निकाल लीजिए बस लास्ट आराम से दूसरी तरफ पेट के बल लेटिएगा आराम से अच्छा, ये तो अपनी बॉडी को स्ट्रेस नहीं करते ना आपके करते हुए? हाँ जी ढीला रखते हैं? बिल्कुल ठीक है क्योंकि अक्सर वो क्लाइंट्स देखो फिर अब बताते रहते हैं Maybe- तो क्लाइंट्स ऐसे उन्हें साथ साथ बताना पड़ता है हम्म वैसे ये है कि जो स्पोर्ट्स करते हैं ना किसी भी किस्म के जिम भी करते हैं वो ढीला रखते हैं अपना क्योंकि उनका मसल माइंड कनेक्शन बेहतर होता है कई लोगों को ढीला करें वो और टाइट कर देते हैं हाँ जी। वो तो आपके लिए बड़ा मुश्किल होता होगा उसको एडजस्ट करना। नहीं उसका फिर वो तरीका है ना कि अगर आप नहीं ढीला करें ना तो पाँव सीधा करें उनका सारा ध्यान पाँव पे चले जाता है फिर आप थोड़ा सीधा दे देते सही। हैं लंबा सांस बाहर बैठिएगा आराम से पेन होगी हल्की सी मुझे बताना बस थ्रेशोल्ड ज़्यादा ना हो इसमें ज़्यादा ये ना टेस्ट है असल में यहाँ पेन नहीं होनी चाहिए ये जॉइंट के साथ बोन होनी चाहिए क्योंकि मसल है जिसकी वजह से पेन है ये राइट साइड पे है कि? राइट में ज़्यादा है दोनों साइड पे लेकिन राइट में ज़्यादा है
चीज ना जवान हुए भी कि नहीं आज तो नहीं सर में दर्द हुई? जी जी बैन है आज तो नहीं सर में दर्द हुई ना? नहीं अभी तो नहीं। वो कल पहला था ना? अच्छा शहबाज साहब कल का दिन आप छुट्टी करें ठीक है। याशी करें परसों इतवार के दिन आपसे मुलाकात एक दिन गैप डालें अगर इतवार के दिन हमारी तबीयत बेहतर रहती है तो हम 2 दिन गैप डाल दें सर वीकेंड स्टार्ट हो गई फिर। सर में सर वाली अभी जब उधर से उठ के इधर आके बैठा हूँ फिर स्टार्ट फिर होती है। कल काफ़ी ज़्यादा हुई लेकिन फिर ये कि सो ये तो ख़त्म हो गई। हाँ नहीं ये होता पता क्या है एकदम जब हम ओपन करते हैं ना ऐसे कहते हैं चैनल ओपनिंग जैसे चैनल ओपन होता है तो ब्लड फ्लो ब्रेन में भी बढ़ जाता है और ब्रेन नर्वस सिस्टम दोबारा से रीस्टार्ट होता है सही जैसे कंप्यूटर के ऊपर विंडो करो तो रीस्टार्ट ठीक करते है हैं ठीक दोबारा से रीस्टार्ट होता है तो उसमें होता क्या है कि ब्रेन पे एकदम लोड आता है जो मसल्स के साथ उसका कनेक्शन प्रॉपर नहीं था वो भी होता है जिसकी वजह से एकदम सर में पेन होती है अच्छा मुझे थोड़ी सी देगा मैं अब चेंज कर सकता हूँ चिनअप्स कर सकते हैं बेहतरीन ठीक हो गया। अच्छा दूसरा अच्छा बेहतरीन है लेकिन कोशिश कीजिएगा कि अंडर आर्म करें अंडर हैंड ग्रिप में क्लोज जो हाँ जी अंडर हैंड ग्रिप में करें इससे भी शोल्डर थोड़ा सा ठीक है। अच्छा दूसरा मुझे जो है ना वो जैसे आपने देखा है कि मेरी बॉडी के अंदर ना वो नोटिस किया कि आपने किस में प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम है चेक किया? जी हमने इधर जो हम कर रहे हैं वो सिर्फ स्ट्रक्चरल वे में कर रहे हैं अच्छा इनके स्ट्रक्चर में देख रहे हैं कि स्ट्रक्चर में जिसकी वजह से नमनेस होती है जिसकी वजह से राइट साइड की नमनेस होती है उस स्ट्रक्चर को करेक्ट करते हैं और उसके बाद जिसम को थोड़ा सा ऑन छोड़ देते हैं कि हीलिंग में क्या फ़र्क पड़ रहा है हीलिंग तेज हुई है ठीक हुआ फ़र्क पड़ा है सिम्टम में कुछ मॉडिफिकेशन आई है अब ये सिम्टम में मॉडिफिकेशन आई है जो कल रात को जो सुबह आप सो के उठे हैं कि पहले ये 2 उंगलियाँ सुन्न हुई हैं फिर ये 2 उंगलियाँ सुन्न हुई हैं ये शिन में पेन हुई है असल मेन ओरिजिन हमारा राइट साइड है लेकिन लेफ्ट शिन में पेन हुई है ये सिम्टम्स मॉडिफाई होते हैं और ये डे बाई डे होते रहेंगे कभी किसी जगह ज़्यादा पेन किसी जगह कम पेन उसके हिसाब से फिर हमने इसको भी चेंज करना है जी जो ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है कुछ डिस्कशन तो कल हमारी होगी थी आपने बताया कि जैसे शोल्डर की मैं एक्सरसाइज लगा रहा हूँ उसकी हाँ वजह जी से अब जैसे मेरी बॉडी में ज़ाहिर बात कुछ नॉर्मेलिटीज़ तो हैं हाँ जी ठीक है ना एक आम आदमी जब ज़ाहिर बात से स्टार्ट करता है मसल को पंप करता है तो उसको प्रॉब्लम नहीं आ रहा होता है ऐसे मुझे आ रहा है ज़ाहिर बात कोई ना कोई नॉर्मेलिटी है ऐसे उसमें तो मुझे जो अभी फील होता है जैसे वो आपको मतलब कुछ है आइडिया कि किस वजह से ये ज़्यादा इस तरह से चीज़ें हो रही हैं होता पता क्या है ये ब्रेन जो है ना हमारे स्कल तक होता है खोपड़ी तक होता है उसके बाद उसकी एक्सटेंशन होती है आपके हराम मगज रीढ़ की हड्डी के अंदर से गुजरता है ठीक है उसके बाद फर्दर एक्सटेंड होता है वो होता है वो उसके रीढ़ की हड्डी में से गुजर के जॉइंट्स के अंदर से गुजर के पूरे मसल्स में जाता है ठीक है इस चीज़ को हम कहते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जो दिमाग और स्पाइनल कोड है उसको कहते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम अब वो होता क्या है जब किसी भी किस्म की सबलिब्रेशन पाई गई है यानी कि हम ऐसे झुक के बैठे हैं वो जिस वर्टिब्रा जो स्ट्रेच होगी ना उसके साथ से जो नर्व्स निकल रही है नसें निकल रही हैं वो भी दब जाती हैं ठीक है अब वही नसें लेटे को जा रही हैं वही नसें जिगर को जा रही हैं वही नसें हमारे कोई नस हमारे जा रही है सिर्फ राइट शोल्डर में जा रही है राइट पैक्ट में जा रही है कोई राइट एब्डोमेन में जा रही है वो नसें कंप्रोमाइज हो जाती हैं वो नर्व सप्लाई कंप्रोमाइज हो जाती है जिसकी वजह से ये दिक्कत हमें ज़्यादा पड़ती है और हमारी ये जो फिलोसफी है इसके पीछे वो ही ये है कि हमने सारे नर्वस सिस्टम को रूट को ओपन करना है सबलिब्रेशंस को ओपन करना है जिसकी वजह से रिकवरी बॉडी अपना जो हीलिंग नेचुरल हीलिंग मैकेनिज्म है उसको एक्टिवेट कर देती है नहीं अब जैसे ये मेरी बॉडी में थोड़ा सा आपने कल भी बताया था कि शायद बैलेंस नहीं है वो किस तरह हो कि क्या करें उसको अच्छा जो क्योंकि नेचुरल मुझे लग रहा है कि ये सारी प्रॉब्लम उसकी वजह से है शायद। ऐसी सारी 100% उसकी वजह से होती है होता पता है कि बॉडी के अंदर ने एक एबिलिटी रखी उसे कहते हैं होमोस्टेसिस अपनी नेचुरल पोजीशन को मेंटेन रखने को कहते हैं होमोस्टेसिस मतलब जिस तरह अल्लाह ने हमें बनाया हुआ है ना उस पोजीशन में बॉडी चाहती है हमारी आइडियल पोजीशन वो है हमारी डेली की एक्टिविटी से ज़्यादा देर बैठने की वजह से कुछ मसल्स की ब्लड सप्लाई नर्व सप्लाई कंप्रोमाइज होती है वो हमारा होमोस्टेसिस आउट हो जाता है ठीक है हम क्या करते हैं अलाइनमेंट करते हैं ताकि नर्व सप्लाई दोबारा से ओपन हो बॉडी खुद ब खुद अपने आप को मेंटेन कर लेती है ठीक है
यही सारी फिलोसफी है, यही सारी एनालिसिस है। मतलब अब जो मुझे आपकी बात समझ आई है कि जैसे जैसे हम ये सेशंस करवाएंगे तो वो आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मलाइज होती जाएगी। हाँ जी। तो कितने और सेशन रिक्वायर हम 7 दिन लगातार बुलाते हैं पेशेंट्स को, लेकिन आप फिट हैं, आपको ऐसा जो बहुत सवेयर पेन नहीं है, जिसकी वजह से इसलिए हम कहते हैं कि थोड़ा सा ना गैप बीच में रखें कि लेकिन हम चाहते हैं कि इनकी बॉडी अलाइन हो जाए, मुझे वो जो 19-20 का फ़र्क है ना वो ठीक हो जाए, उसकी वजह से फिर इनकी कमर की जो लोअर बैक है वो भी ठीक हो जाएगी, ऐसे सब ठीक हो जाएगा। 7 सेशन लगते हैं बॉडी के अलाइन होने में। ठीक है। फिर उसे होल्ड रखने के अंदर जो इसका जो प्रॉपर तरीका है वो है 7 सेशन पेशेंट लेता है कंसेप्टिव, उसके बाद वंस अ वीक या अगर बहुत पेन में है तो ट्वाइस अ वीक, नहीं तो वंस अ वीक, और ये वंस अ वीक चलता रहता है। कुछ पेशेंट जो आउट ऑफ सिटी है उससे हम कहते हैं कि अल्टीमेटली बिल्कुल ठीक लोग हैं जिन्हें मसला ही कोई नहीं है, करते करते ठीक हो गए, उन्हें हम महीने में 2 दफ़ा लाजमी बुलाते हैं, जिस तरह हम कहते हैं बाइक की ट्यूनिंग होती रहती है,